हाय फ्रेंड्स, मैं हूं पायल गुड़ियाल। जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटाए जाने को लेकर देश भर से खूब रिएक्शंस आ रहे हैं। कई लोग सरकार के इस फैसले का सपोर्ट कर रहे हैं तो कुछ लोग इस फैसले का विरोध कर रहे हैं। फिल्म इंडस्ट्री के भी कई स्टार्स ने जम्मू कश्मीर के मुद्दे पर अपनी राय जाहिर की है। हाल ही में एक्ट्रेस हुमा कुरैशी ने धारा 370 हटाए जाने को लेकर एक ट्वीट किया है जो सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा वायरल हो रहा है। हुमा कुरैशी ने ट्वीट कर लिखा, जिनके भी कश्मीर को लेकर विचार हैं, मैं विनम्रता पूर्वक कहना चाहती हूं कि उन्हें कश्मीरियों के जीवन, रक्तपात और नुकसान का बिल्कुल भी अंदाजा नहीं है। कृपया गैर जिम्मेदाराना टिप्पणी ना करें। वहां पर आदमी, औरत, बच्चे और बूढ़े हैं। इस समय उनकी जगह खुद को रखकर देखें और संवेदनशील बने। बता दें कि हुमा के ट्वीट पर लोग खूब कमेंट कर रहे हैं। वैसे हाल ही में हुमा के भाई शाकिब सलीम ने भी धारा 370 को लेकर एक ट्वीट किया था, जिसमें उन्होंने लिखा था, अगर मुझे कोई देशद्रोही समझता है तो समझ ले। जिसके चलते वो सोशल मीडिया पर काफी ट्रोल भी हुए थे। बता दें, जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटाने का बिल गृह मंत्री अमित शाह ने राज्यसभा में पेश किया था, जिसके बाद सदन के सदस्यों ने जम्मू कश्मीर को भारत का अभिन्न हिस्सा मानते हुए इस बिल को भारी बहुमत के साथ दोनों सदनों से पारित कराया। हालांकि अब नए कानून के तहत धारा 370 का केवल एक खंड जम्मू कश्मीर पर लागू होगा। वैसे आप कश्मीर के मसले को लेकर हुमा कुरैशी की बातों से कितने सहमत हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और बॉलीवुड से जुड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहें हमारे साथ। सभापति महोदय, जम्मू कश्मीर के लिए जो कुछ भी चर्चा करनी हो, विपक्ष के नेता को और समूचे विपक्ष को और सत्ताधारी पार्टी के लोग, सब पर मैं तैयार हूँ। सब चीजों का मैं जवाब देने के लिए भी तैयार हूँ और डिटेल आप मुतमईन न हो, मैं जवाब देने के लिए तैयार हूँ। मगर मैं जो नो डिस्प्ले ऑफ बैनर्स, प्लीज गुलाम नबी जी सुनिए, बोथ ऑफ यू आर important members, you can protest, sir, that is not the way. Maniye Grihamantri ji, aap home minister, Nabi ji, mujhe nothing suni. Else will go on record except home minister. He is saying he is ready to answer. What is your problem? Please. Arey bhai, no, I have already given my ruling on this. What is the point of order? What is the rule? No, please, not every day. Every day it's not happening. Please. You can't speak without my permission, Sri Madhusudan Mistri ji. आप वरिष्ठ हैं, कृपया बैठ जाइए। आप बैठ जाइए, पुनिया जी बैठ जाइए। What is the rule? Sir, point of order. Everything will come for discussion. But what can I do? You are all friends. Sir, my point of order is on Rule 69. Sir, Rule 69 allows the chairman to use his discretionary power to introduce a bill on the same day without circulating it, without members reading it. It allows you the power, sir. It allows you the power. I have no quibble on that. Sir, my simple point is, sir, but the rest of the 69, 1, 2, 3, 4, and the first four lines, sir, on that I appeal to you, sir, to please, when these bills are circulated, please allow us the time to read these bills, to understand these bills. For example, this is a good bill. Right. But when we are not given the time, sir, I appeal to you. You have the power to circumvent all. But we feel deprived, sir. I got your point. I respond. Thank you, sir. I got your point. There is a reason. I do admit that members need time to read it. So even after the minister introduced the bill, the members will be given an opportunity to give amendments up to 12:30 today. Any member on any bill, they can give amendments. Then there will be also time available to you even to study also before you speak. That arrangement has been made, and I'm saying it officially, it will go on record. Members can, once the bill is introduced, members can move amendments and also start offering their mind. Because we have only 2 days left, so we have to understand the importance. आपका रीडर ने बोला डोरा जी आप क्यों यार, he is capable, I heard him and also have taken it positively. So it's not Anand ji, it's not only that bill, there are two bills and one resolution also. Once they come before you, then you start reacting on that. On Mr.
के खिलाफ नहीं है, अग्रीड अग्रीड बिल के खिलाफ, अग्रीड अग्रीड, लेकिन 267 जो हमने नोटिस दी है उसका भी जवाब होगा कश्मीर में, उसको एक डेढ़ घंटे में डिस्पोज आप करिए, माननीय गृह मंत्री मुझे 5 मिनट सुनिए और हम बिल ले लेंगे। नहीं नहीं नहीं, गुलाम नबी साहब मुझे 5 मिनट सुनिए, देने के बाद फिर चर्चा नहीं होगा, मुझे 5 मिनट सुनिए प्लीज। यू आर द लीडर ऑफ द अपोजिशन, यू आर वेल अवेयर ऑफ द रूल्स, यू रेज्ड अ रेलेवेंट पॉइंट, इट्स इंपॉर्टेंट, कंट्री इज आल्सो taking note of the same what is happening and all, it is the duty of the government to explain to the house. The home minister told me that he is going to explain it, and he says now itself he is going to explain it. Let us first hear him and let the bill also be moved, and then we discuss. Please bhai jaye, you know, aap bhai jaye, please ko bhai aap bhai jaye, Mr. Amit Shah, honorable home minister, nothing else is going to God other than home minister. Other than Home Minister, nothing else will not go. सभापति महोदय, शिवाजी प्लीज बैठिए, मैं आज जो रिवाइज अपना बिजनेस का लिस्ट है उसके अंदर आपने मुझे व्यवस्था दी है कि मैं दो संकल्प और एक बिल, जो प्रिंटेड बिल रिवाइज रूल बिजनेस के अलावे मैं प्रस्तुत करूं, मैं चारों चीजें एक साथ प्रस्तुत करूंगा, इस पर डिटेल से चर्चा करेंगे और उसके बाद में मैं जवाब भी दूंगा, और चारों पर एक के बाद एक के बाद एक करके डिवीजन करना है तो डिवीजन, मगर मुझे भरोसा है कि चारों चीजें पर एक सहमति हो जाएगी तो हम इस पर चर्चा कर वोटिंग करेंगे। माननीय गुलाम नबी आजाद जी ने जो कहा कि कश्मीर की आज की जो स्थिति है उस पर चर्चा करनी चाहिए, मैं उनसे एक ही निवेदन करना चाहता हूँ कि चारों दो संकल्प और दो बिल जो लेकर आए हैं वो कश्मीर इश्यू पर ही है, उस पर आप अपना विचार रख सकते हैं, उस वक्त कश्मीर की आज की स्थिति पर भी रखिए, उस पर भी मैं जवाब दूंगा। अब मैं एक के बाद एक संकल्प और बिल, आई हैव परमिट हिम, आई हैव परमिट द होम मिनिस्टर, प्लीज महोदय मैं संकल्प प्रस्तुत, इन माय ओन विजडम आई हैव परमिट, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट सीरियस इश्यू महोदय, इट विल कम टू यू वन आफ्टर अनदर, इट विल कम टू यू प्लीज महोदय, मैं संकल्प प्रस्तुत करता हूं कि ये सदन अनुच्छेद 373 के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति द्वारा जारी की जाने वाली निम्नलिखित अधिसूचनाओं की सिफारिश करता है। संविधान के अनुच्छेद 373 के अंतर्गत भारत के संविधान के अनुच्छेद 370 के खंड एक के साथ पठित अनुच्छेद 370 के खंड तीन द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए राष्ट्रपति संसद की सिफारिश पर यह घोषणा करते हैं कि यह दिनांक जिस दिन भारत के राष्ट्रपति द्वारा इस घोषणा पर हस्ताक्षर किए जाएंगे और इस सरकारी इसे सरकारी गैजेट में प्रकाशित किया जाएगा, उस दिन से अनुच्छेद 370 के सभी खंड लागू नहीं होंगे सिवाय खंड एक के नामक तदनुसार पढ़ा जाएगा। संविधान के समय समय पर संशोधित जम्मू और कश्मीर राज्यों पर लागू होंगे, इस बात के सिवा अनुच्छेद 152 अथवा अनुच्छेद 301 में नहीं किसी अपवाद अथवा इस संविधान के किसी अन्य अनुच्छेद अथवा जम्मू और कश्मीर संविधान के किसी अन्य उपबंध अथवा कोई कानूनी दस्तावेज निर्णय अध्यादेश अंतरियम नियम विनिमय अधिसूचना नीति रिवाज अथवा भारत के भूभाग में कानून के प्रवर्तन अथवा कोई अन्य लिखित संधि अथवा समझौते जैसे अनुच्छेद 363 के अंतर्गत परिकल्पित हो अन्यथा न हो। माननीय सभापति महोदय, मैं संकल्प प्रस्तुत करता हूँ कि यह सभा भारत के राष्ट्रपति की दिनांक 19 दिसंबर 2019 की उद्घोषणा के अनुरूप जम्मू और कश्मीर की राज्य की विधायी शक्तियां इस सदन में नियुक्त होने एवं राष्ट्रपति द्वारा भारत के संविधान अनुच्छेद 3 के प्रावधान के अंतर्गत जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 को सदन के सम्मुख विचार के लिए संबोधित करने पर यह सदन जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 को स्वीकार करे और इसको व्यक्त करे।
स्थापित करने की अनुमति दी जाए। महोदय, मैं प्रस्ताव करता हूँ कि जम्मू और कश्मीर आरक्षण अधिनियम 2004 और संशोधन करने वाले विधेयक को पुनर्स्थापित करने की परमिशन।